गाइज आपको एक बहुत ही अच्छी चीज़ दिखाने वाला हूँ मैं, आप भी देखिए एक बार। गाइज देखिए अभी बारिश हो रही है ना, और इंटरेस्टिंग चीज़ ये दिखाने वाला हूँ मैं कि बारिश में हमारे यहाँ लाइटें लगी हुई हैं, और देख सकते हैं ऐसा लग रहा है कि दीपावली आने वाली है, मगर इधर देख के तो ऐसा लग रहा है कि रक्षाबंधन आने वाली है। और मैं आपको गली का भी दिखाता हूँ, पानी अच्छा खासा आ रहा है। ये देखिए गाइस, सभी के घर डेकोरेट होना शुरू हो चुके हैं, और हमने आज ही पेंट करा था, और ये पेंट अभी ये गीला हो रहा है, और ये सब घर सज चुके हैं। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपने कभी ऐसा कुछ एक्सपीरियंस करा है कि नहीं करा है। गाइस ये दिवाली बारिश वाली, हैप्पी दिवाली।